हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग। मैं यहाँ पर फिर से एक बार खन्ना गोट फार्म पे खड़ी हूँ और मैं यहाँ पर खन्ना गोट फार्म को रिप्रेजेंट करने जा रही हूँ। आज मैं यहाँ पर इन्होंने मुझे बुलाया है, यहाँ के ट्रेडर्स सत्तू जी को मुझे रिप्रेजेंट करना है। वो जो ट्रेडिंग का और एक्सपोर्टिंग का बिजनेस संभालते हैं, आज उनको प्रेजेंट करने जा रही हूँ खन्ना गोट फार्म में। तो चलिए हम उनसे ही बात करते हैं, उनके बारे में जानते हैं, उनको परेशान करते हैं और चलो फिर चलते हैं अंदर फार्म के अंदर, फिर आपसे वापस से ज्वाइन करते हैं। थैंक यू। अभी मैं यहाँ खन्ना गोट फार्म में एंट्री कर चुकी हूँ, फार्म के अंदर हूँ और मैं अभी जा रही हूँ सत्तू जी से बात करने के लिए, उनके बारे में जानने के लिए, क्योंकि मुझे उनके बारे में भी जानना है। वो ट्रेडिंग का बिजनेस कर रहे हैं और खन्ना गोट फार्म को इतना ज़्यादा, क्योंकि ट्रेडिंग करना और किसी गोट फार्म को इतना ज़्यादा सपोर्ट करना ट्रेडिंग के मामले में और एक्सपोर्ट के मामले में, तो सबसे ज़्यादा उनका बड़ा हाथ होता है बिजनेस को आगे लेके जाने में। तो चलो चलते हैं उनके पास और उनसे ही बात करते हैं। नमस्ते सत्तू जी। नमस्ते जी। पहले तो आप व्यूअर्स को अपना पूरा नाम बताएं। सत्तू चावला नाम। सत्तू चावला। सर जी, आप मैं ये जान सकती हूँ कि खन्ना गोट फार्म में आप कितने सालों से वर्क कर रहे हैं? सर मैं करीबन हो गया मेरे को 6 से 7 महीने। जब भी कोई काम रहता है मेरे को कॉल करके बुला लेते हैं। यानी कि 6-7 महीनों में, व्यूअर्स आप देख रहे हैं, आप सुन रहे हैं ये सारी चीज़ें, 6-7 महीनों में इन्होंने खन्ना गोट फार्म को अपना इतना ज़्यादा भरोसा दे दिया है कि पूरा ट्रेडिंग का बिजनेस और एक्सपोर्टिंग का बिजनेस जो खन्ना गोट फार्म का है ये पूरा संभालने लगे और इन्होंने अपने हैंड ओवर ले लिया है। यही बोलना चाह रहे हैं आप? बिल्कुल बिल्कुल मैम। हाँ, तो अभी हमने आपको बताया कि ना सिरोही का पूरा लोड जा रहा है और मैंने उसके बारे में भी अभी थोड़ी देर पहले ही बताया कि ये पूरा सिरोही का लोड है। और वापस से एक बार बताऊंगी पूरे लोड के बारे में कि आज पूरा फीमेल सिरोही जा रही है यहाँ से और सत्तू जी इनको एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं, इनकी ट्रेडिंग कर रहे हैं। देखो अभी इस वक्त सुरेश भाई मौजूद नहीं है, हम उनसे भी बात करेंगे पर थोड़ी देर के बाद में, क्योंकि आज फ़िलहाल मैं चाहती थी कि मैं सत्तू जी से मिलूँ। सत्तू चावला यहाँ के जो ट्रेडिंग और एक्सपोर्ट का बिज़नेस संभालते हैं, चलो उनसे कुछ बात करते हैं, उनके बारे में जानते हैं। तो सत्तू जी कुछ अपने बारे में बताएं कि जैसे आप यहाँ पर कब से हैं और दूसरी बात तो आप ट्रेडिंग का बिज़नेस कैसे करते हैं, आप मंडी से लेते हैं या आप इतना सारा माल जमा कैसे करते हो, और इन सारी सवालों के जवाब आप व्यूअर्स के दे ही दीजिए। बिल्कुल मैम। पहले मेरे पापा काम करते थे ये, तो उनके साथ जाके मैंने ट्रेडिंग सीखा है पूरा। तो हम मंडी से कैसे नहीं लेते, अपन पूरे जंगल से माल लेते हैं। आप मंडी में, आपने कहा था कि हम मंडी से माल नहीं लेते, हम जंगल से लेकर आते हैं, तो ठीक है। तो आप मंडी से नहीं लेने का रीज़न और जंगल से लेने का रीज़न आप बताएंगे व्यूअर्स को? ये बिल्कुल जो जंगल से लेते हैं ना, वो फ्रेश जगह रहता है माल बिल्कुल। और वहाँ से कोई किसी जगह 5 रहता है, किसी जगह 3 रहता है। मंडी के अंदर क्या ग्रुप में रहता है 4 से 5 हज़ार बकरा, और वहाँ पे पहले बात कोई रखने की इतनी अच्छी सुविधा नहीं रहती है खड़े रखने की जहाँ पे बेचते हैं वो। तो 1-2 बकरे में इन्फेक्शन हुआ तो वो सब में फैल जाता है फिर। अच्छा। इस वजह से अगर हम चाहे मंडी से लेके आए तो 100 से 150 पीस ले गए, उसमें एक भी बच्चा खराब आ गया तो वो 100-150 को खराब कर देगा। मतलब ऐसे देखने चाहे तो एक तरीके का कोरोना हो गया। बिल्कुल बिल्कुल, एक तरीका का कोरोना। हाँ, ये शुरू से चल रहा है, कोरोना अभी आया, ये शुरू से चल रहा है। जानवरों में एक तरीके का कोरोना है कि अगर एक भी, इतने सारे जानवरों में अगर एक भी अगर बीमार बछड़ा रहा या कोई भी ब्रीड रहा तो वो पूरों को बीमार कर देती है और उनकी नस्ल पूरी खराब कर देती है। तो ठीक है, ये मैंने कि मंडी से नहीं लाने का रीज़न ये है और जंगल से लेने का रीज़न ये है। तो चलो बहुत अच्छी बात है। तो अब मुझे बताएंगे सर जी कि आप ये जो जमा करते हो तो कस्टमर को कितने टाइम में आप हैंड ओवर कर दे, जैसे कस्टमर कब तक आपका वेट करेगा, आप कब तक उनको दे पाते हो, ये सब आप बता सकते हैं व्यूअर्स को? बिल्कुल बताएंगे मैम। जो ये पार्टी अभी जो माल दे रहे हैं उनको हम कल इवनिंग में 4 बजे मिले थे, तो 5 बजे ओके हुई थी हमारी डील। तो उसके बाद में अभी हमने करीबन 12 से 1 बजे तक उनका माल पूरा ओके कर दिया। 40 पीस है उनके, 40 पीस रेडी है।
और जो भी सेलेक्टेड पीस है। तो क्या हम पार्टी से मिल सकते हैं कि मतलब उनसे भी सवाल कर सकते हैं और उनको भी बता सकते हैं उनसे ये कि वो कितने खुश हैं और वो यहाँ से माल लेके जा रहे हैं, उसके बारे में भी हम उनसे पूछकर उनकी बातें हम लोगों तक पहुँचा सकते हैं, व्यूअर्स तक पहुँचा सकते हैं? बिल्कुल बिल्कुल मैम। हाँ, तो चलिए, यानी कि इसका मतलब है कि यहाँ पर जितने भी लोग आते हैं पूरी तरीके से सेटिस्फेक्शन होके ही जाते हैं। तो एक्सपोर्ट का कैसे, सारा एक्सपोर्ट भी आप ही संभालते हैं? हाँ, एक्सपोर्ट का हम मिलके संभालते हैं सब। अच्छा, एक्सपोर्ट का भी आप? हमारी टीम है, अच्छी टीम है, ग्रुप में काम करते हैं और जितना जल्दी हो सके उतना डिलीवरी देते हैं। हाँ, ये तो बात सही है कि मैं इससे पहले भी यहाँ आकर गई और इनकी पूरी टीम को मैं रिप्रेजेंट मैंने किया हुआ है। पूरा टीम वर्क है, एक फैमिली के जैसे ये काम करते हैं व्यूअर्स, क्योंकि इनका जो एक्सपोर्ट का भी जितना काम हो, जितना ट्रेडिंग का काम हो, जो जमा करना हो, यहाँ तक के जो गाड़ियों का मसला हो, वो चुटकी में वो ऐसे सॉल्व कर देते क्योंकि इन्होंने अपनी टीम इतनी अच्छी बनाई है और एक बॉन्डिंग बहुत अच्छी है टीम में कि एक दूसरे को लेके चलते हैं। जैसे अभी एक बंदा यहाँ पर है तो दूसरा बंदा वहाँ पर है तो वो कांटेक्ट कर लेते, नहीं ये चीज़ चाहिए और वो अवेलेबल हो जाती है। तो वेट नहीं करते मुझे जाना है वो चीज़ लाना है, ऐसे कुछ नहीं करते, एक दूसरे के ऊपर मतलब डाल के वो काम को बस पूरा करना है, वो चीज़ों को पूरा करने की पूरी कोशिश करते हैं और पूरा कर ही देते हैं। तो बहुत बहुत शुक्रिया। और वैसे सत्तू चावला, हाँ सत्तू चावला जी, आपके बारे में जानकर, आपको मिलकर बहुत अच्छा लगा। तो आप खन्ना गोट फार्म का जो इतना ज़्यादा ट्रेडिंग का और एक्सपोर्ट का बिजनेस पूरा उनको हैंडल कर रहे हैं, उनका पूरा सपोर्ट कर रहे हैं और आप लोगों की बॉन्डिंग इतनी अच्छी है। आज लोगों तक ये पहुंचाना ज़रूरी था मुझे, व्यूअर्स तक, कि आपके जैसे ही लोग हर एक फार्म के बिजनेस को आगे बढ़ाते हैं। अगर आप ना, एक सिर्फ फार्म होने से कुछ नहीं होता है, वहाँ पर एक बंदा ऐसा होना ज़रूरी है जो इन सारे ब्रीड्स को जमा करे, हाँ उसको ट्रेड करे, उसको एक्सपोर्ट करे, ये बहुत ही ज़रूरी होता है और उसको बैलेंस बना के चले। तो लोगों तक आप जैसे लोगों को भी पहुंचाना ज़रूरी है कि सीखने मिलता है, हाँ जैसे आपने पापा से सीखा, हाँ आपसे लोग सीखेंगे। हाँ, तो ये सीखना ज़रूरी है व्यूअर्स, ये सीखना ज़रूरी है। कोई भी चीज़ पढ़ाई से तो सीखी ही जाती है, पर नॉलेज भी एक तरीके की पढ़ाई है और ये अपने पापा से लेकर, पापा ने भी किसी और से लिया है, इन्होंने पापा से लिया, अभी इनसे और कोई लेगा, पर ये सिलसिला चलते जाएगा। पर आप लोग भी इसी तरीके से ईमानदारी से हर किसी को सपोर्ट कीजिए, उनके बिज़नेस को आगे लेकर जाइए और कोई भी मसला होगा, कोई भी अगर फार्म के मामले में रिलेटेड अगर कोई भी काम होगा या कोई भी मदद चाहिए तो आपका सत्तू जी का भी नंबर मैं यहाँ पर पोस्ट कर दूँगी, आप उन्हें कांटेक्ट करें और उनसे हेल्प लें और उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा बिजनेस दें और उन्हें बहुत ज़्यादा प्यार दें। इसके आगे के सवाल पहले मैं उनके ब्रीड्स के बारे में देख लूँ और उनके कस्टमर से बात कर लूँ, उनसे सवाल कर लूँ, फिर आपको वापस से ज्वाइन करती हूँ थोड़ी देर के।